Hello, welcome back to YouTube channel Healing with Raz. In this video, I'll share with you treatment for snoring. First, I'll show you color treatment and then I'll show you how other things can help you in snoring. Most of the time, snoring is because of cold or sinus. So let's begin and start with color therapy. For that, you will require a board marker. Apply red color on all the joints, on the top joint and middle joint as well, on all the four fingers. Apply red color on thumb joints as well. This is very effective and powerful for snoring. Another thing which you can do is while sleeping, avoid sleeping on the back. Sleep on the side. Avoid sleeping on the back, sleep on the side. This is very effective. Another thing which is very effective is take care of your cold and sinus. Sinus and cold blocks the air passage and because of that snoring increases. And we have found Jal Niti, Yogic Jal Niti to be very powerful. And there are many videos available on the YouTube. So practice Jal Niti. Once you get rid of sinus, cold, it will go a long way in curing your snoring. Share your experience in the comment. If you have not subscribed to Healing with Raz, subscribe now. In the comment section, write down which videos you want us to prepare. हेलो, हीलिंग विद राज में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ में से शेयर करूंगा स्नोरिंग, खराटे की समस्या में आप किस तरह से ट्रीटमेंट कर सकते हैं। पहले हम देखेंगे कलर थेरेपी से और भी कुछ मैं आपको तरीके बताऊंगा कि किस तरह से आपको स्नोरिंग में फायदा हो सकता है। स्नोरिंग में आप देखेंगे कि ज्यादातर सर्दी साइनस की वजह से होता है। कई जन को सर्दी साइनस की वजह से स्नोरिंग होता है। तो शुरुआत करते हैं कलर थेरेपी से। कलर थेरेपी में आपको एक रेड बोर्ड मार्कर की जरूरत रहेगी। रेड बोर्ड मार्कर से आप उंगलियों के ऊपरी पहले पार्ट पर आपको लाल रंग की रेखा लगानी है। दूसरे भाग पर भी आपको लाल कलर की रेखा लगानी है। उसी तरह अंगूठे पर भी आपको लाल रंग रेखा लगानी है। ये रही आपकी कलर ट्रीटमेंट। इसको ज्यादा इफेक्टिव करने के लिए आप दोनों हाथों में करें। दूसरा, आपने देखा है कि जिनको स्नोरिंग की तकलीफ है वो अपने पीठ के बल, बैक पे ना सोए, साइड में सोए। अगर आप लेफ्ट साइड में सोते हैं तो और बेहतर है, तो लेफ्ट साइड में सोए लेकिन पीठ पर ना सोए। दूसरा, आपके कोल्ड साइनस सर्दी का इलाज करें और उसमें पाया है कि जल नीति, योगिक जल नीति बहुत फायदेमंद है। इसके काफी वीडियोस यूट्यूब पर आपको मिलेंगे। तो ये प्रैक्टिस करें, जल नीति का प्रयोग करें और इसमें आप देखेंगे आपको बहुत अच्छा स्नोरिंग में फायदा होगा। आपका एक्सपीरियंस शेयर करें। अगर आपने हीलिंग विद राज को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करें, लाइक करें वीडियो को और अपने नियर और डियर वन से ये शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग हीलिंग विद राज।